लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा खांसी वाला वीडियो एक बार फिर से शूट होने के लिए आ गए हम लोग। यहाँ पर ये हमारे दुर्गा भाई जो कि हमसे मिलने के लिए आए हैं और अभी ये वीडियो भी शूट करवाएंगे। ये हैं कुणाल भाई और ये है हमारा डॉक्टर झटको। ये है डॉक्टर झटका भाई। तो क्या है ना कि इनका खांसी भी ठीक नहीं हुआ है, इसके लिए हम ढूंढ रहे हैं कि कौन सा दवा इनके ऊपर लगेगा। अभी अच्छा वाला सुई दिखाएंगे। हाँ अभी अच्छा वाला। 2.5 महीना से लगातार कंटिन्यू वीडियो बना रहे हैं लेकिन इसका खांसी नहीं ठीक हो रहा है। भैया कोनो दवाई बताइए यार इधर खांसी ठीक होने वाला। उड़े जा रहे हैं पूरा यार। तो अभी हम आपको दिखाएंगे कैसे शूट होता है पूरा, बने रहिए ब्लॉग में।